फ्रेंड्स आपने ऑमलेट बता दिखाई दिया, मैं आपको खिलाऊंगा। ये 2 अंडे ले लिए हैं और थोड़े से टमाटर काट लिए और थोड़ी सी प्याज है इसमें और ये हरी मिर्च थोड़ी सी। और इसके अंदर सबसे पहले डालेंगे टमाटर, जो थोड़े टमाटर लेते थोड़े से डाल देंगे और फिर थोड़ी सी दाल डालेंगे इसके अंदर और बाकी जो हरी मिर्च थोड़ी सी और थोड़ा सा मिक्स करेंगे ताकि ये चिप्स और अंडे टूट जाए। दूसरा भी है और अभी जो अंडे इसके अंदर डाल दिए जाएंगे लेस चिप्स के अंदर और इस बस और थोड़ा सा नमक। ठीक है और ये हम इसे निकाल लें। भाई ये तो बड़े वाला मोमोज बन गया है। वाह बिग शो मोमोज, बड़े वाला